إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المنزل وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين وقالت عائشة رضي الله عنها من تقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه في شيء قط معزز سامعین کرام تمام قسم کی تعریف و توصیف بڑائی و بزرگی تنہائی و یکتائی خلوت و جلوت اللہ رب العالمین کے لیے سزاوار ہے جس رب نے اس کائنات کو پیدا کیا اس کائنات کو پیدا کرنے کے بعد مختلف قسم کی نعمتیں اس کائنات کے اندر رکھیں تمام نعمتوں کو رکھنے کے بعد اللہ رب العالمین نے سارے کے ساری نعمتوں کو انسانوں کے حوالے کر دیا انسانوں کی تفویض میں دے دیا انسانوں کی تفویض میں ساری نعمتیں دینے کے بعد اللہ رب العالمین نے انسان کو اپنی عبادت کا مکلف بنایا انسان کو اس بات کا مکلف بنایا کہ تمام امور میں وہ اللہ رب العالمین کے احکامات کو فالو کرے تمام امور میں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ملفوظات کو فالو کرے اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جناتوں اور انسانوں کو محض اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری توحید کا اقرار کریں
अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत का इकरार करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन की उलूहियत का इकरार करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अस्माउ सिफात का इकरार करें और जुमला किस्म की इबादतें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अंजाम दें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए करें। लेकिन मेरे भाइयों और दोस्तों, आप ज़रा गौर करें, क्या हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत का माँ हक़ कर रहे हैं? क्या हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक का माँ हक़ अदा कर रहे हैं? क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन चीज़ों का हुक्म दिया उन चीज़ों पर हम अमल कर रहे हैं? नहीं, और हरगिज़ नहीं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात दूसरी जगह इरशाद फरमा रही है, وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ أَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ، لوگوں کی اکثریت ایسی ہے جو ہماری آیتوں سے غافل ہے، لوگوں کی اکثریت ایسی ہے جو اللہ رب العالمین کے احکامات سے دور ہے، لوگوں کی اکثریت ایسی ہے جو اللہ کو تو مانتی ہے لیکن اللہ کے فرمودات کو فالو نہیں کرتی، لوگوں کی اکثریت ایسی ہے جو رسول اللہ کو تو مانتی ہے لیکن رسول اللہ کے تعلیمات کو فالو نہیں کرتی۔ میرے بھائیوں اور دوستو، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج ہم خود کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، خود کو متبع رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول کے تعلیمات پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ آج کیوں ہم اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات سے دور ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے فرمودات سے دور ہیں؟ اس کا صرف اور صرف واحد سبب یہ ہے کہ ہم اپنے خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، ہم اپنے خواہشات کی پیروی میں اس قدر محو ہو چکے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی آیتیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہم پر بے اثر ہیں۔ اور جب ہم اپنے خواہشات کی پیروی کرنے لگتے ہیں تو ایسی صورت میں میرے بھائیوں اور دوستو، اللہ رب العالمین ہم پر شیطان مسلط کر دیتا ہے، پھر شیطان ہمیں چلاتا ہے، شیطان جس طرف چاہتا ہے ہمیں لے جاتا ہے، ہم شیطان کے راستے پر چلنا شروع کر دیتے ہیں، اللہ اس کے رسول کے راستے کو چھوڑ دیتے ہیں۔ جب ہم اللہ اور اس کے رسول کے راستے کو چھوڑ دیتے ہیں تو میرے بھائی اور دوستو یاد رکھیں، ہمارا مقدر گمراہی کا ہو جاتا ہے۔ انسان جب اپنے نفس کی پیروی کرنے لگتا ہے تو ایسی صورت میں ہلاکت و دمارت اس کی مقدر بن جاتی ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، ہم مانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہر انسان کے اندر دو قسم کے جذبات رکھے ہیں، ایک اچھے جذبات، دوسرے برے جذبات۔ ہر انسان کے اندر مختلف قسم کے جذبات پائے جاتے ہیں، اچھے اور برے۔ ہر انسان کے اندر محبت کا جذبہ ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر پیار کا جذبہ ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر شفقت کا جذبہ ہوتا ہے۔ شفقت، محبت اور پیار کے جذبے کے ہونے کے ساتھ ساتھ میرے بھائی اور دوستو، ہر انسان کے اندر غصہ ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر حرص ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر لالچ ہوتی ہے، ہر انسان کے اندر انتقام کا جذبہ ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر حسد، بغض، کینہ، کپٹ، یہ سارے جذبات ہوتے ہیں میرے بھائی اور دوستو۔ اور یہ جذبات اللہ رب العالمین نے انسانوں کے اندر رکھے۔ اللہ رب العالمین جب اس قسم کے جذبات کو انسانوں کے اندر رکھ دیا تو میرے بھائی اور دوستو ہمیں کتابیں نازل دی، ہمارے لیے کتابیں نازل کی، انبیاء کرام کو نازل کیا، جو انبیاء ہمیں بتلاتے ہیں اچھی بات کیا ہے، بری بات کیا ہے، کتابیں نازل کی، جو کتابیں ہمیں بتاتی ہیں اچھی بات کیا ہے، بری بات کیا ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے انسانوں کو دو راہیں دکھا دی۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں، نجدین سے مراد خیر و شر ہے، یعنی اللہ رب العالمین نے ہر انسان کو بتلا دیا کہ ایمان کیا ہے، توحید کیا ہے۔ اللہ نے بتا دیا توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، اللہ نے بتا دیا ایمان کیا ہے، کفر کیا ہے، اللہ رب العالمین نے بتا دیا عدل کیا ہے، ظلم کیا ہے، اللہ رب العالمین نے بتا دیا امانت کیا ہے، خیانت کیا ہے، اللہ رب العالمین نے بتا دیا اچھائی کیا ہے، برائی کیا ہے۔
सब जानते हैं, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, लेकिन मेरे भाई और दोस्तों बुराइयों का इर्तिकाब हम करते हैं। हमें मालूम है बुराइयों की तरफ नहीं जाना चाहिए, हमें मालूम है अच्छाइयों की तरफ हमें जाना चाहिए, लेकिन हम अच्छाइयों की तरफ कम जाते हैं और बुराइयों की तरफ ज़्यादा जाते हैं। इसलिए क्योंकि हमारे अंदर बुराइयों के भी जज्बात रखे हैं। मेरे भाई और दोस्तों, अगर अल्लाह ने हमारे अंदर बुराइयों के जज्बात रखे हैं तो बुराइयों के जज्बात से लड़ने के लिए हमें तरीक़े बतलाए हैं। मिसाल के तौर पर दीन के मामलात में अगर आप गौर करें, बिदअत व खुराफात की तरफ इंसान ज़्यादा मायल होता है। ज़िलहिज्जा का रोज़ा मंसूस है, इस रोज़े की बहुत ज़्यादा फजीलत है। इस रोज़े इन अय्याम में एक दिन यौम अरफा का होता है, जिस दिन के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया युकफ्फिरु सनतल माज़िया वल बाक़िया, कि अरफा का रोज़ा ये साले गुज़िस्ता और साले आइंदा का गुनाह माफ़ कर देता है। लेकिन लोग इस किस्म के रोज़े रखने में इंटरेस्टेड नहीं होते। लोग कौन सा रोज़ा रखते हैं? उन रोज़ों को रखते हैं जिनके ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। खुसूसन अय्याम मनहिया के रोज़ के लोग रोज़ा रखते हैं जिसके ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, लेकिन लोग उसकी तरफ जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि इंसान की शरिश्त ही ऐसे बनाई गई है। एक और जज्बा जो इंसानों के अंदर पाया जाता है वो जज्बा है हिर्स का जज्बा, तमा का जज्बा, लालच का जज्बा, यह हर इंसान के अंदर पाया जाता है। इस दुनिया के अंदर जितने इंसान आए हुए हैं कोई ऐसा इंसान नहीं जिसके अंदर लालच ना पाई जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लालच हर इंसान के अंदर वदियत कर रखी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हुए कहता है अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, ज़्यादती की चाहत ने तुम्हें गाफिल कर दिया यहाँ तक कि तुम कब्रस्तान जा पहुँचे। लफ्ज़ तकासुर के ज़रिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानी शरिश्त के अंदर पाए जाने वाली तमाम कमियों को समेट कर रख दिया, तमाम बुराइयों को समेट कर रख दिया। हर इंसान की यह ख्वाहिश होती है कि माल उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, इज्जत उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, शोहरत ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, कारोबार ज़्यादा से ज़्यादा होने चाहिए। हर इंसान की यह ख्वाहिश होती है, ख्वाहिश रहे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इस ख्वाहिश की बरारी के लिए, इस ख्वाहिश के हुसूल के लिए नाजायज़ वसाइल का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, नाजायज़ ज़राए का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। मेरे भाई और दोस्तों, माल से किसको मोहब्बत नहीं? इस दुनिया के अंदर जितने इंसान हैं तमाम इंसानों को माल से मोहब्बत है, ख्वाह वो अमीर हो या गरीब, हर इंसान को माल से मोहब्बत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लव कान लिइब्न आदम वादियान मिन माल लम तगा थालिसा, कि अगर इब्न आदम के पास माल का दो पहाड़ हो जाए लब तगा सालिसा तो इब्न आदम तीसरे के तलाश में रहेगा। यानी अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी इंसान को दो पहाड़ों के बराबर सोना चांदी दे दे, दो पहाड़ों के बराबर मालो मनाल दे दे, फिर भी इंसान उस पर इत्तेफा नहीं करेगा। जबकि इंसान के पास अगर दो पहाड़ों के बराबर सोना और चांदी हो जाए, मेरे भाई और दोस्तों, बआसानी ज़िंदगी गुजार सकता है, अपनी ज़िंदगी बआसानी गुजार सकता है, अपने बच्चों की परवरिश कर सकता है, बल्कि बच्चों की परवरिश तो छोड़िए अपने कई नस्लों की परवरिश कर सकता है। लेकिन इंसान के अंदर चूंकि हिर्स वदियत कर दी गई है, इसलिए इंसान दो पहाड़ों के बराबर माल पर इक्तफा नहीं करेगा, तीसरी की तलाश में रहेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें बकदरे कफाफ रिस्क दे दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उतना रिस्क दे रहा है जितने रिस्क में हम अपने बच्चों की परवरिश कर सकते हैं, जितने रिस्क में हम अपनी बीवियों की परवरिश कर सकते हैं। लेकिन मेरे भाई और दोस्तों, इसके बावजूद भी हम हराम ज़राए का इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा माल हासिल करने के लिए, हराम रास्तों का इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा माल हासिल करने के लिए। इसी ज़माने के ताल्लुक से मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था लयातियन्ना अलल नास ज़मानुन ला युबाली अलमरु बिमा अखذ المال ام من حلال ام من حرام, कि लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा कि उस ज़माने के अंदर कोई इंसान ये परवाह नहीं करेगा, कोई इंसान ये नहीं सोचेगा आया वो जो माल कमा रहा है हलाल का है या हराम का। अपने हिर्स को हासिल करने के लिए
इंसान हलाल और हराम की तमीज़ नहीं करेगा। मेरे भाइयों दोस्तों, आज वो वक्त आ गया जिस वक्त के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पेशीन गोई की थी। आज मुसलमानों की अक्सरियत सूदखोरी कर रही है, आज मुसलमानों की अक्सरियत नाजायज़ ज़राए को इस्तेमाल कर रही है। क्यों? अपने इस हिर्स के जज्बे को ठंडा करने के लिए। आज हर इंसान को अंबानी बनने की फिक्र है, लेकिन मेरे भाई और दोस्तों, इंसानों की अक्सरियत ये नहीं सोचती कि जो मैं अंबानी बनने की तो फिक्र सब अंबानी बनने की फिक्र तो सबको रहती है, लेकिन ये नहीं सोचते कि हमें जायज़ ज़राए से अंबानी बनना चाहिए। हमें उन वसाइल को इस्तेमाल करके अंबानी बनने की कोशिश करनी चाहिए जिन वसाइल के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वसाइल जायज़ हैं। मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, قد افلح من اسلم ورزق كفافا وقناه الله بما اتى, कि वो इंसान कामयाब है जो शख्स इस्लाम ले आए, ورزق كفافا और بقدر كفاف رزق دیا جائے, وقناه الله بما اتى और अल्लाह रब्ब العالمین ने उसे जो कुछ दे दिया उस पर कनात इख्तियार करे। इंसान कामयाब होने के लिए नाजायज़ ज़राए का इस्तेमाल करता है, और कामयाब इंसान कौन है इसका जिक्र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तीन सिफात अगर किसी इंसान के अंदर पाई जाती हैं तो ऐसी सूरत में वो इंसान अपने आप को कामयाब तसव्वुर करे। पहला क्या है कि अगर कोई इंसान मुसलमान है, दूसरा अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे बकदर कफाफ रिस्क दे रहा है, तीसरा अल्लाह ने उसे जो कुछ दे दिया उस पर कनात इख्तियार करे। ये तीन सिफात से अगर कोई मुत्तसिफ है तो वो अपने आप को कामयाब तसव्वुर कर सकता है, वो अपने आप को कामयाब कहे, इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन मेरे भाई और दोस्तों, हम कामयाबी ये तसव्वुर करते हैं कि कामयाबी ये है हमारे पास बहुत ज्यादा माल मनाल हो, हमारे पास बहुत ज्यादा रुपया पैसा हो, हमारे पास बहुत ज्यादा जायदाद हो। अगर इसमें कमी आ गई या हम जिस मेयार का बनना चाहते हैं उस मेयार का नहीं बन पाए तो अपने आप को हम नाकाम तसव्वुर करते हैं, और नाकाम जब तसव्वुर करते हैं तो हम नाजायज ज़राए का इस्तेमाल करते हैं, और नाजायज़ ज़राए का इस्तेमाल करने के बाद हम ये सोचते हैं कि हम कामयाब हो गए, हमारे पास बहुत ज़्यादा मालो मनाल आ गया। मेरे भाई और दोस्तों, याद रखिए ऐसे मालो मनाल आपको दुनिया में तो काम आ सकते हैं, आखरत में काम आने वाले नहीं हैं। हिर्स बहुत बुरा जज्बा है। हिर्स की वजह से मेरे भाई और दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से निकाले गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया था, फलां दरख्त के पास मत जाना, फलां दरख्त के फल को नहीं चखना। लेकिन जब शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास आता है तो कहता है, ऐ आदम अलैहिस्सलाम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको उस दरख्त के फल खाने से इसलिए रोका है ताकि आप फरिश्ता ना बन जाएं। अगर आप उस दरख्त के फल को खा लेते हैं तो याद रखो आप फरिश्ता बन जाएंगे। फरिश्ता बनने की चक्कर में, फरिश्ता बनने की लालच में मेरे भाई और दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उस दरख्त का फल चख लेते हैं जिसका सज़ा ये होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें दुनिया के अंदर भेज देता। अगर हिर्स ना होती तो आज हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में ना होते और ये दुनिया आबाद ना होती। मेरे भाई और दोस्तों, हिर्स की वजह से बनु इसराइल का वाक़िया तो आपको मालूम होगा। बनु इसराइल को अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान से खाना देता था, उनके लिए आसमान से मन्नो सलवा नाजिल हुआ करता था, लेकिन उनके अंदर इतनी हिर्स पैदा हुई वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहने लगे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि आप अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये कहें कि हमें ज़मीन से प्याज दे, हमें ज़मीन से दाल दे, हमें ज़मीन से लहसुन दे, इस तरह का मुतालबा करने लगे। हिर्स की वजह से जब वो देखते थे कीड़ों को रिस्क ज़मीन से मिल रहा है और हमें आसमान से मिल रहा है, तो वे कहने लगे कि हमें भी ज़मीन का प्याज चाहिए, हमें भी ज़मीन का लहसुन चाहिए, हमें भी ज़मीन का दाल चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनका रिस्क ज़मीन के अंदर दे दिया, लो अब ज़मीन के अंदर खेती करो, ज़मीन के अंदर अपना रिस्क तलाश करो। फ्री में मिल रहा था, बन बनाया मिल रहा था, उस पर कनात नहीं अख्तियार किए, अल्लाह ने दे दिया, अब मेहनत करो। यह हिर्स का नतीजा है। हिर्स का जो जज्बा अल्लाह ने दिया है, इस जज्बे का जायज़ इस्तेमाल करें और एक दायरे के अंदर इस्तेमाल करें। अल्लाह ने आपको अगर ये जज्बा दिया हुआ है तो इस जज्बे का जायज़ इस्तेमाल करके आप बहुत कुछ कीजिए, कोई हर्ज नहीं, लेकिन याद रहे इस जज्बे का सही इस्तेमाल करना है। मेरे भाई और दोस्तों, हम में से अक्सरियत इस जज्बे का सही इस्तेमाल नहीं करती। आप ज़रा गौर करें, आप इनफरादी तौर पर अपने नफ्स का मुहासबा करें
क्या आप अपने हिर्स के तई मोहतात हैं? अगर नहीं हैं तो मेरे भाई और दोस्तों, हमें मोहतात रहने की अजहद ज़रूरत है। ये एक जज्बा जो हर इंसान के अंदर पाया जाता है। दूसरा जज्बा जो हर इंसान के अंदर पाया जाता है वह है गुस्सा। गुस्सा हर इंसान के अंदर पाया जाता है, खाह वो बच्चा हो, जवान हो, बुढ़ा हो, हर इंसान के अंदर गुस्सा पाया जाता है। इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अलगस्ब मिफ्ताह कुल शर, कि गुस्सा ये तमाम बुराइयों की कुंजी है। क्यों? इसलिए कि गुस्सा की वजह से इंसान बुराइयों का इरतिकाब करता है, गुस्सा की वजह से इंसान अमले बद का इरतिकाब करता है, गुस्सा की वजह से इंसान एक दूसरे को गाली देता है, एक दूसरे को कत्ल करता है। यहाँ तक कि मेरे भाई और दोस्तों, बसा औकात गुस्सा की वजह से एक सगा भाई अपने दूसरे सगे भाई को माँ बहन की गाली देता है, जबकि दोनों की माँ बहन एक ही होती हैं, लेकिन गुस्से की हालत में होने की वजह से वो ये तमीज़ नहीं कर पाता कि मैं जिस शख्स को गाली दे रहा हूँ या जिस शख्स के माँ बहन की गाली दे रहा हूँ, उस शख्स की माँ बहन भी हमारी माँ बहन है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन लोगों की खुसूसी तारीफ की है जो लोग गुस्सा को कंट्रोल में रखते हैं, जो लोग गुस्सा पर काबू रखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी तारीफ की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है कि जो लोग الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين, जो लोग तंगी और खुशहाली की हालत में अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च करते हैं, तंगी आई, माल बहुत ज़्यादा नहीं आ रहा है, लेकिन दीन का काम आ गया, अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, जितना है उनके पास उतना अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च करते हैं, कंजूसी, बकीली और मक्खी चूसी से काम नहीं ले रहे हैं, हर हालत में अल्लाह रब्बुल आलमीन को खर्च कर अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों से प्यार करता है। वल काज़मीन अलगैज़, और वह लोग जो गुस्सा को पी लेते हैं, गुस्सा को पी लेते हैं। वल आफीन अनिन्नास, और वह लोग जो दूसरों से अफ़ दरगुज़र का मामला करते हैं, एक दूसरे को माफ़ कर देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, ऐसे लोगों से मोहब्बत करता है। एक दूसरी रिवायत के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन कज़म गैज़न وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق حتى يخيره من الحور ما شاء, कि जो शख्स अपने गुस्सा को कंट्रोल में कर ले, हालांकि वो गुस्सा को उतारने पर कादिर हो, गुस्से का रिएक्शन पेश करने पर कादिर हो, उसके पास ताकत और कुव्वत हो, लेकिन ताकत और कुव्वत होने के बावजूद वो अपने गुस्से को कंट्रोल में रखता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे शख्स को क़यामत के दिन अपनी मखलूक़ात के सामने लाएगा। अपनी मखलूक़ात के सामने लाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे इख्तियार देगा कि हूरों में से जिस भी हूर को तू चाहे इख्तियार कर ले। ये उस शख्स के लिए है जो अपने गुस्से को कंट्रोल में रखता है। ये खुशखबरी उस शख्स के लिए है जो अपने गुस्सा को दबा लेता है। और मेरे भाई और दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए, गुस्सा सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा मुज़िर है, गुस्सा सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्सा को कंट्रोल में रखने वालों को बहादुर कहा है, गुस्सा को कंट्रोल में रखने वालों को पहलवान कहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लैस अश्शदीद बिस्सुरअ इन्नमा अश्शदीद अल्लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल ग़ज़ब, कि पहलवान वो नहीं जो दंगल के मैदान में गालिब आ जाए, पहलवान वो नहीं जो अखाड़े के अंदर किसी से जीत जाए, किसी पर गालिब आ जाए, किसी को चित कर दे, पहलवान नहीं वो है। असल पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त अपने नफ्स को कंट्रोल में रखे। मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से ज़रा आप अंदाज़ा लगाएं कि उस शख्स को पहलवान नहीं कहा गया जिसके पास बहुत ज़्यादा ताकत हो, बहुत ज़्यादा कुव्वत हो, जो लोगों से हमेशा जीत जाए। उस शख्स को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहलवान नहीं कहा, पहलवान उस शख्स को कहा, और हकीकत में पहलवान वही शख्स है जो गुस्से के वक्त अपने नफ्स को कंट्रोल में कर ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मरतबा एक शख्स आया और कहने लगा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे कुछ नसीहत कीजिए, मुझे कुछ बताइए जिस पर मैं अमल करूं,
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से फरमाया, ला तगज़ब, तुम गुस्सा ना करो। फिर वो शख्स अल्लाह के नबी से सवाल करने लगा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताइए, मुझे नसीहत कीजिए। दोबारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे यही फरमाते हैं, वला ला तगज़ब, गुस्सा ना किया करो। तीसरी मरतबा भी वो अल्लाह के नबी से नसीहत की ख्वाहिश की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरी मरतबा भी वही जवाब दिए, ला तगज़ब, गुस्सा ना किया करो। क्योंकि मेरे भाइयों दोस्तों, गुस्सा एक ऐसी चिंगारी है जो मुआशरे को जलाकर राख कर देती है, जो खानदानों को ख़राब कर देती है, खानदानों के दरमियान इंतशार पैदा कर देती है। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, आप पर वाजिब है, बल्कि आप अपने लिए ये लाजिम, और अपने लिए आप अपने आप पर ये लाजिम कर लें कि आपको कभी भी गुस्सा नहीं करना। हाँ, अगर गुस्सा के हालात पैदा हो जाते हैं, ऐसी सूरत में आप अपने नफ्स को कंट्रोल में रखें। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्सा से बचने के लिए जो ज़राए बताए हैं, उसको इस्तेमाल कीजिए। मसलन, अगर आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो ऐसी सूरत में आप पानी पी लें। आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, तो आप बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़कर अपने बाएँ जानिब 3 मरतबा थूक दें। क्योंकि गुस्सा का रिजल्ट कभी भी मुआफिक नहीं होता, गुस्सा का रिजल्ट कभी भी बेहतर नहीं होता। आप इसका अंदाज़ा कर सकते हैं। आप अपनी ज़िंदगियों में ज़रा गौर करें कि गुस्से की वजह से आपने जो भी इकदाम उठाए हैं, उसका रिजल्ट मेरे भाई और दोस्तों हमेशा नामुआफिक ही रहा होगा। मालूम हुआ कि हमें हिर्स से भी बचना है और गुस्से के जज्बे से भी बचना है। एक तीसरा जज्बा जो हर इंसान के अंदर पाया जाता है, वह है जज्बे इंतकाम, बदला लेने का जज्बा। बदला लेने का जज्बा हर इंसान के अंदर पाया जाता है। अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा देता है, आपको कोई तकलीफ़ पहुंचा देता है, तकलीफ़ पहुंचाने वाला खा कितना ही अमीर क्यों ना हो, आप लाख गरीब हों, लेकिन आपको तकलीफ़ पहुंची है, तो आप बदला लेने की ख्वाहिश करते हैं। गरजे आप फलां शख्स से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, हर एतबार से, माली एतबार से, जिस्मानी एतबार से, हर एतबार से आप कमज़ोर हैं, लेकिन आपके दिल में, आपके अंदर ये जज्बा पैदा होगा कि मैं भी इससे बदला लूँ। और शरीयत इस्लामिया के अंदर बदला लेने की इजाज़त भी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ। अगर तुम्हें कोई सदमा पहुँचता है, तो आप अपने सदमे का बदला ले लो। وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ। लेकिन याद रहे मेरे भाई और दोस्तों, बदला आप उतना ही लेंगे जितना आपको सदमा पहुँचा है। मसलन, अगर कोई शख्स आपको एक थप्पड़ मारता है, तो शरीयत इस्लामिया आपको इजाज़त देती है, आप भी उस शख्स को एक थप्पड़ मार सकते हैं। अगर आपके साथ कोई बदतमीज़ी कर रहा है, आपके माल को लूट रहा है, या किसी ने आपके माल को आपके माल का चोरी कर लिया, तो ऐसी सूरत में मेरे भाई और दोस्तों, आप भी उस शख्स के माल को चोरी कर सकते हैं, लेकिन उतना ही जितना आपका चोरी हुआ है। दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वलइन सबरतुम लहु खैरुल लिस्साबरीन। लोगों सुनो, अगर सब्र कर लेते हो तो ये तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है। यानी जज्बे इंतकाम से मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन दो ऑप्शन लोगों को दे रहा है। पहला ऑप्शन क्या है कि अगर आप बदला लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन उतना ही बदला लेंगे जितना आपको तकलीफ़ पहुंची या जितना आपको सदमा पहुंचा। और दूसरे ऑप्शन में अल्लाह फरमा रहा है कि अगर माफ़ कर देते हो तो ये माफ़ करने वालों के लिए ज़्यादा बेहतर है, सब्र कर लेते हो तो ये सब्र करने वालों के लिए ज़्यादा बेहतर है। मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए उसवा हसना है, हमारे लिए खुदवा सालिहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना हसना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को हमें अपनाना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का के अंदर इस कदर सताया गया था कि आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते मेरे भाई और दोस्तों। लेकिन अल्लाह के नबी ने कभी भी किसी इंसान से बदला नहीं लिया। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मन तक़मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफ्सिही फी शैइन क़त। अल्लाह के नबी ने अपने नफ्स के लिए कभी भी पूरी ज़िंदगी में किसी से बदला नहीं लिया। ताइफ़ का वाक़िया तो आपको मालूम है। ताइफ़ के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की तबलीग के लिए जाते हैं, दीन के नशरे के लिए जाते हैं, लोगों को दीन सिखलाने के वास्ते जाते हैं।
طائف والے اللہ کے نبی کو اتنا مارتے ہیں اتنا مارتے ہیں اتنا مارتے ہیں کہ میرے بھائی اور دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو جاتے ہیں, آپ کے جوتیوں میں خون جم جاتا ہے. فرشتے نازل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ کا حکم ہو, آپ کا فرمان ہو, آپ کی اجازت ہو تو ان طائف والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان میں رکھ کر پیس دیا جائے, آپ کی اجازت ہو تو ان طائف والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان رکھ کر ان کا قیمہ بنا دیا جائے. میرے بھائی اور دوستو اتنی سزائیں دی تھی اللہ کے نبی کو, لیکن اللہ کے نبی نے اس وقت کیا فرمایا تھا, فرشتوں کے سامنے کیا کہا تھا کہ نہیں, اگر آج یہ امت ایمان نہیں لا رہی ہے, اگر آج یہ امت دین کو نہیں سمجھ رہی ہے تو کل ضرور با ضرور سمجھے گی. اس کے کچھ دنوں بعد میرے بھائی اور دوستو پورا کا پورا طائف مسلمان ہو جاتا ہے. اس واقعے سے ہمیں یہ سبق لینا چاہیے کہ اگر کسی سے ہمیں تکلیف پہنچ رہی ہے تو ہمیں اس پر صبر کر لینا چاہیے, کیونکہ جب آپ صبر کریں گے تو اس کا رزلٹ بہت ہی بہتر ہوگا, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کا رزلٹ بہتر ہوا. پورا کا پورا طائف مسلمان ہو گیا, اور صرف مسلمان ہی نہیں, آج طائف والے پوری دنیا کے اندر اسلام کو پھیلا رہے ہیں, پوری دنیا کے اندر اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں. اس واقعے سے میرے بھائی اور دوستو ایک سبق ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ اگر ہم دین کی تبلیغ کریں گے, دین کی نشر و اشاعت کریں گے, دین کے تئیں اگر ہمارے اندر یہ احساس ہے اور ہم دین کی تبلیغ کے لیے کوشش کریں گے تو ہمیں بہت زیادہ مصائب و محن کا شکار ہونا پڑے گا, بہت ساری پریشانیوں سے گزرنا پڑے گا, ایک دوسرے کے تانے, ایک دوسرے کی تبرائیوں سے نبرد آزما ہونا پڑے گا, بہت ساری تکلیفیں پہنچیں گی آپ کو, آپ کو مارا جائے گا, آپ کو کوٹا جائے گا, آپ کے ساتھ بدتمیزیاں کی جائیں گی. لیکن یاد رکھو ایسی صورت میں بدتمیزیوں کا جواب آپ بدتمیزیوں سے نہیں دینا, برائیوں کا جواب برائیوں سے نہیں دینا, تانا اور تشنیع کا جواب تانا اور تشنیع سے نہیں دینا, بلکہ صبر سے دینا اور اخلاق حسنہ سے دینا, کیونکہ صبر اور اخلاق حسنہ کا رزلٹ بہت ہی بہتر ہوتا ہے. جو لوگ ان جذبوں کی حفاظت کرتے ہیں, یعنی غصہ نہیں کرتے, حرص و حوث میں بہت زیادہ مبتلا نہیں رہتے, جذبہ انتقام سے لبریز نہیں رہتے, یعنی اگر انہیں تکلیف پہنچی تو تکلیف پر صبر کرتے ہیں, ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا, وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, اور اپنے نفس کو خواہشات سے روکا, اس کا نفس یہ خواہش کی کہ بہت زیادہ مال کمایا جائے, جائز اور ناجائز ہر طرح کا مال کمایا جائے, لیکن وہ اس وجہ سے رک جاتا ہے کہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, اس کے پاس غصہ آتا ہے, اس کے اندر غصہ آتا ہے, لیکن غصہ کو وہ دباتا ہے, غصہ کو وہ ظاہر نہیں کرتا, غصے کو کنٹرول میں رکھتا ہے, یہ سوچ کر کے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اگر ہم غصہ کریں گے اور غصے کا ریئیکشن پیش کریں گے تو ہو سکتا ہے اس کے نتائج برے مرتب ہوں, اس وجہ سے وہ رک جاتا ہے اور اس کے سامنے اللہ رب العالمین کے سامنے اس کا کھڑا ہونا اسے یاد آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہ رک جاتا ہے. ایسا شخص اللہ رب العالمین فرماتا ہے ایسے شخص کا ٹھکانہ جنت ہے, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, ایسے شخص کا ٹھکانہ جنت ہے. اس لیے میرے بھائی اور دوستو انسان کے اندر جتنے قسم کے جذبات پائے جاتے ہیں ان تمام جذبات پر کنٹرول رکھنا ازحد ضروری ہے. ایک اور جذبہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں, حسد. حسد کہتے ہیں کہ انسان اپنے بھائی کو کسی نعمت میں دیکھے تو پھر وہ ایسا سوچے کہ میرے جس بھائی کے پاس نعمت ہے اللہ اس سے اس نعمت کو چھین لے اور مجھے دے دے. یعنی اگر آپ کے بھائی کے پاس کوئی نعمت ہے اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اللہ اس نعمت کو اس سے چھین کر کے مجھے دے دے, تو ایسی صورت میں میرے بھائی اور دوستو آپ سمجھ لیں آپ کے اندر جذبہ حسد ہے, آپ حسد کے جذبے کے شکار ہیں. ہاں اگر آپ کی یہ نیت ہے, آپ کسی بھائی کے پاس دیکھ رہے ہیں کہ فلاں بھائی کے پاس نعمت ہے اور آپ یہ خواہش کریں کہ اللہ تو اس بندے کو فلاں نعمت سے نوازا ہے, اللہ اس نعمت کو مجھے بھی نواز دے, اگر آپ اس قسم کے جذبات رکھتے ہیں تو میرے بھائی اور دوستو اس جذبے کو حسد کا جذبہ تصور نہیں کیا جائے گا, اس جذبے کو حسد کا جذبہ نہیں کہا جائے گا, بلکہ اس کو رشک کہا جائے گا. اور یاد رکھیں علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس دنیا کے اندر جتنے لوگ ہیں ہر انسان کے اندر حسد پایا جاتا, کوئی ایسا انسان نہیں جس کے اندر حسد نہ پایا جائے,
कोई ये नहीं कह सकता मैं फलां से हसद नहीं करता, मैं फलां के नियामत से मुझे जलन नहीं होती। हर इंसान को होती है, हर इंसान के अंदर जलन का जज्बा है। लेकिन जो लोग अच्छे होते हैं, जो लोग भले होते हैं, जो लोग नेक होते हैं, वो अपने हसद का इजहार नहीं करते, अपने हसद को जाहिर नहीं करते। लेकिन जो लोग कमीना होते हैं, घटिया सिफत के होते हैं, ऐसे लोग अपने हसद को जाहिर करते हैं, अपने हसद को लोगों के सामने बयान करते हैं। और याद रखो मेरे भाई और दोस्तों, हसद एक ऐसी बीमारी है जो आपकी नेकियों को जला कर राख कर देगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल हसदु याकुलुल हसनात कमा ताकुलुन नारुल हतब। ये जो हसद है, हसद नेकियों को ऐसे खा जाता है जैसे आग लकड़ियों को खा जाती। अगर आप लकड़ियों को जमा कर लें और उसमें आग लगा दें तो मेरे भाई और दोस्तों, जितनी लकड़ियां हैं सारी लकड़ियां राख होकर के एक अंबार में बदल जाएंगी। उसी तरीके से अगर आपके पास नेकियों का पुश्तारा है, नेकियों का एक पहाड़ है, आप बहुत ज़्यादा नेक हैं, रातों में तहज्जुद पढ़ते हैं, अल्लाह के अहकामात की पासदारी करते हैं, आपके पास बहुत ज़्यादा नेकियां हैं, लेकिन आप अपने भाई से हसद करते हैं, तो याद रखें आपका ये हसद करना आपकी नेकियों को खा लेगा, ऐसे ही खा लेगा जैसे आग लकड़ियों को खा जाती। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, अगर अल्लाह ने आपके अंदर हसद का जज्बा रखा है और हर इंसान के अंदर है, तो हमें चाहिए कि उस जज्बे को कंट्रोल करें, उस जज्बे को जाहिर ना करें, उस जज्बे को छुपा करके रखें। अपने भाइयों के तई हम खैरख्वाह रहें, एक दूसरे के तई हमें बेहतर सोचने की ज़रूरत है। जब हम एक दूसरे के तई बेहतर सोचेंगे तो याद रखें मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे तई बेहतर सोचेगा। लेकिन अगर हम बुरा चाहेंगे किसी का, तो याद रखें अल्लाह रब्बुल आलमीन भी हमारे साथ बुरा करेगा। मेरे भाई और दोस्तों, ये दुनिया चंद रोज़ा है। इस दुनिया के अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा 60 साल की ज़िंदगी गुजार सकते हैं, और अगर बहुत ज़्यादा गुजार लिए तो आप 70 तक गए। 70 के बाद उमूमन लोग ख़त्म हो जाते हैं। 70 साल ज़िंदगी के अंदर इन जज्बात के चक्कर में नहीं पड़ना, इन जज्बात को कंट्रोल में रखना। मेरे भाई और दोस्तों, अगर आप इन जज्बात के पीछे पड़ गए, हसद करने लगे, गुस्सा करने लगे, हिर्स व हवस करने लगे, तो याद रखो मेरे भाई और दोस्तों, आखिरत की ज़िंदगी में आप नाकाम होंगे। उस ज़िंदगी में आप नाकाम होंगे जिस ज़िंदगी के बारे में अल्लाह के रसूल अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार व उदखिल अल जन्ना फ़क़द फ़ाज़। जो शख्स जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, वह शख्स यकीनन कामयाब हो जाता है। मेरे भाई और दोस्तों, दुनिया के अंदर मालो मनाल का बहुत ज़्यादा होना ये कामयाबी नहीं है, दुनिया के अंदर जायदाद का हो जाना ये कामयाबी नहीं है। दुनिया पूरी की पूरी दुनिया अगर आपके हाथ में आ जाती है, वो कोई माना नहीं रखती। 60-70 साल की ज़िंदगी गुजारने के बाद आपको अल्लाह के पास जाना है। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, हमें चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जाने के लिए तैयारी करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होकर जवाब देने के लिए इसी वक्त से तैयारी करें, आमाल सालिहा करें, रोज़े रखें, लोगों को भलाई की तरफ बुलाएं, अमर बिलमारूफ का हुक्म दें, नहीं अनिल मुनकर से रोकें। क्योंकि जब आप अमर बिलमारूफ की तरफ लोगों को बुलाएंगे और नहीं अनिल मुनकर से लोगों को रोकेंगे, तो याद रखें आप इस दुनिया के अंदर भी कामयाब रहेंगे, आखिरत के अंदर भी कामयाब रहेंगे। लेकिन अगर आप दुनिया के पीछे पड़ गए तो याद रखो मेरे भाई और दोस्तों, ये दुनिया आपको जीने नहीं देगी। दुनिया के हुसूल के लिए आप जितनी कोशिश करेंगे, दुनिया आपको उसी तरफ ले जाएगी। दुनिया कभी भी आपका पेट भरने वाली नहीं है, आपका पेट सिर्फ और सिर्फ कब्रस्तान की मिट्टी भरेगी। इसलिए आपको चाहिए कि अल्लाह जितना रिस्क आपको दे रहा है, आप उतने रिस्क में कनात इख्तियार करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको जितना खिला रहा है, उतने पे आप कनात करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको जितनी इज्जत दी, उतनी ही इज्जत पर कनात इख्तियार करें। मज़ीद इज्जत हासिल करने के लिए आप नाजायज़ ज़राए का इस्तेमाल ना करें, नाजायज़ वसाइल का इस्तेमाल ना करें।
क्योंकि आप नाजायज़ वसाइल का इस्तेमाल करके थोड़ी शोहरत तो हासिल कर सकते हैं, लेकिन मेरे भाई और दोस्तों याद रखें, वो शोहरत आरजी होगी, वो शोहरत वक्ती होगी, आपके जाने के बाद सारी शोहरतें ख़त्म हो जाएंगी, लोग यहाँ तक कि आपके वालदेन आपको भूल जाएंगे। इसलिए हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन का तरफदार बनकर रहो, हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन का बावफा बनकर रहो, हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातों पर अमल करो, हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपने जहन के अंदर रखो, हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तालीमात को ही बेहतर समझो, गैरों की तालीमात के पीछे ना पड़ो, क्योंकि आप अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तालीमात पर अमल करेंगे तो याद रखें मेरे भाई और दोस्तों, इस दुनिया के अंदर भी कामयाब रहेंगे, आखरत के अंदर भी कामयाब रहेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन, हम तमाम मुसलमानों को हिर्स जैसे जज्बे से बचा, गुस्से के जज्बे से बचा, जज्बे इंतकाम से बचा, हसद से बचा, इसी तरीके से गीबत, चुगली और जितने भी बुरे जज्बात हैं उससे बचा। आमीन तकब्बल या रब्बल आलमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इन्नल हम्दुलिल्लाह نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى جل وأكبر